सास kishkari. Pada ubo kira baran saas kira kishkari. ये कितने की है? चुका को नारे बारा मातम रावास तो वही शिव बारान शुरू से वहाँ कैसा मौसम है? वाह नागोरे में शीशे में वाह रास्ते में चाहिए करना पड़ेगा ये तो साथ से ये रखने नहीं देगा मोबाइल घुमा दिया और उस्ताद क्या करेगा तेल अब बारिश ये इधर पे पहुंची है है ना अभी तो पूरा महीना बताया है मौसम बिल्कुल गर्मी ऐसी हो रही थी नहीं हमारे को हमारे बुजुर्गों की दुआएं लग गए था यार बाकी में यार हम इनके उनके बुजुर्गों की बिठार है कौन बंद करो नहीं इधर से नहीं इधर से गेट को खोल छींटे आ रहे हैं थोड़ा सा खोल दो गेट के हल्का से कौन अगर आपको तेज हो गई है ना